क्या आपको लगता है कि बिजली बस एक फ्लैशी लाइट शो है? दोबारा सोचो, बिजली सिर्फ देखने में ही इलेक्ट्रीफाइंग नहीं है। यह नेचर के सबसे क्रेजी फिनोमेना में से एक है। एक ही बार में इसका तापमान 30,000 केल्विन तक पहुंच सकता है, जो सूरज की सतह से 5 गुना ज्यादा गर्म है। और यह भी जान लो, यह हर दिन लगभग 8 मिलियन बार धरती पर गिरती है। हालांकि यह बहुत बड़ी दिखती है, हर बोल्ट आपके अंगूठे जितना चौड़ा होता है, लेकिन साइज से धोखा मत खाना। एक टिपिकल बोल्ट में 1 अरब वोल्ट्स बिजली होती है। ओह, और वह कहावत पता है, बिजली कभी एक जगह पर दोबारा नहीं गिरती। यह तो पूरा मिथ है। एम्पायर स्टेट बिल्डिंग पर हर साल लगभग 20 से 25 बार बिजली गिरती है। और यह रहा एक शॉकर, आप असल में बिजली को सूंघ सकते हैं। तूफान के बाद वह तेज साफ खुशबू, वह ओजोन है जो लाइटनिंग बोल्ट की एनर्जी से बनता है। तो अगली बार जब आप आसमान में फ्लैश देखें, बस याद रखना, आप ब्रह्मांड के सबसे पावरफुल शोज में से एक देख रहे हैं। क्यूरियस रहें और सेफ रहें।